العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه الصوم فإنه له وجاء، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. 25-30. میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، اللہ کا بہت بڑا احسان کرم، اللہ نے جمعہ کا دن، مبارک وقت، مبارک گھڑی اور نماز خطبہ اور ایک نکاح کا بھی ہونا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے جمع ہونے کو مبارک فرمائے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، پورا مجمع آمین کہے، اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرمائے، اور اللہ ہمارے مرحومی مرحومہ کی کروٹ کروٹ مغفرت فرمائے. میرے دوستو، تین باتیں کرنا ہے، آدھا گھنٹہ ہمارے پاس ہے. اللہ تبارک و تعالی یہ تینوں باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میرے پیاروں، ہمارا آج جو حالات سے تمام دنیا کے مسلمان گزر رہے ہیں، اس میں ہمیں تین کام کرنا ہے، کریں گے انشاءاللہ. یعنی ذرا بلند آواز سے بولے نا، کریں گے انشاءاللہ. جس میں سب سے پہلا کام کہ یقین بنانا، کرنے بھرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. یہ جو حالات ہو رہے ہیں، یا معلوم نہیں آئندہ کیا ہوگا، ہم جو آپس میں جمع ہوتے ہیں اور ہمارا جو آپس میں ایک ڈسکس ہوتا ہے، وہ سب غلط ہے میرے پیارے، سب غلط ہے، اللہ کی قسم سب غلط ہے. کیونکہ صحیح یہ ہے کہ جو حالات ہو رہے، چاہے جان کا معاملہ ہو، مال کا معاملہ ہو، عزت کا معاملہ ہو، یہ میرے اور آپ کے گناہوں کی نہ ہو سکے. اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے والا بنائے، بولو آمین. تو ہمیں تین کام کرنا، جس میں پہلا کام یقین بنا لو، کرنے دھرنے والا کون؟ اللہ. آپ کو بڑا تعجب ہوگا کہ اللہ کی ذات اتنی اونچی ذات ہے، اتنے بڑے ہیں اللہ، کہ اللہ کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. آپ کو معلوم ہوگا، ایک مرتبہ بہت سارے نجران، ایک جگہ کا نام ہے نجران، وہاں کے بہت سارے لوگ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو تشریف فرما تھے، صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا، کسی نے آ کر کہا کہ نجران ایک جگہ کا نام ہے، کہ وہاں سے بہت سارے لوگ آئے ہیں اور اللہ کے رسول کو ملنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے ایمان قبول نہیں کیا. قربان جاؤ، ہمارے آقا بولو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آدھوں کو ادھر کر دیا، آدھوں کو ادھر کر دیا، اور کہا کہ آنے دو، آنے دو، نجران کے آئے ہیں، بھلے ایمان نہیں لائے ہیں، لیکن آنے دو، ان کو جو پوچھنا ہوگا وہ پوچھیں گے، میں اللہ کی توفیق سے جواب دوں گا. اچھا، وہ آئے اور انہوں نے آ کر جو سوال پوچھا، کہا اللہ کے رسول ایک ہی سوال تو پوچھنا ہے. اچھا، اللہ کے رسول بھی نہیں کہا، کہا محمد، چونکہ ایمان تو نہیں لائے تھے، کہا کہ ایک ہی سوال تو ہم کو پوچھنا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیا سوال پوچھنا؟ انہوں نے کہا کہ تم سب کو کہتے ہو اللہ کی طرف آؤ، اللہ کی طرف آؤ. ہمارے نبی نے کہا میں سب کو کہتا ہوں اللہ کی طرف آؤ. تو کہا یہ اللہ ہے کون؟ یہ کس سے بنا ہوا ہے؟ یہ کوئی قیمتی پتھر سے بنا ہے اللہ، یا کوئی موتی سے بنا ہے، یا کوئی سونے کا ٹکڑا ہے، یا کوئی چاندی کا ٹکڑا ہے، یا آپ جو کہتے ہو اللہ اللہ، تو اللہ کے ابا کون ہیں، اماں کون ہیں، ان کے بچے کون ہیں؟ جب یہ سوال پوچھا، بڑا عجیب و غریب سوال تھا، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے، اس سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے، اور حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ کیا کہہ رہے؟ ہمارے نبی نے فرمایا بہت دور سے آئے ہیں، نجران سے آئے، اور یہ اللہ کے بارے میں سوال پوچھ رہے کہ اللہ ام من زبرجدین، ام من یاقوتین، ام من ذہبین، ام من فضۃین وانصب لنا، یعنی یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ اللہ کوئی بہت قیمتی پتھر کے بنے ہوئے ہیں، یا قیمتی موتی کے بنے ہوئے ہیں، یا اللہ جل جلالہ کو ایک سونے کا ٹکڑا ہے، یا چاندی کا ٹکڑا ہے، یا اللہ کے ابا اما کون ہے، یہ پوچھنا چاہتے ہیں. حضرت جبرائیل نے فرمایا آپ جواب نہ دیں، اللہ نے خود جواب دے دیا ہے.
बोलो सुभान अल्लाह, अल्लाह ने खुद जा, और वो जवाब मेरे को भी मालूम है, आपको भी मालूम है, छोटे छोटे बच्चों को भी मालूम है, वो अलग बात है कि हमको इसका बैकग्राउंड नहीं मालूम है, बाकी ये जवाब हम सबको मालूम है। चुनांचे वो सूरत नाजिल हुई, वो सूरत नाजिल हुई, सब पढ़ेंगे मेरे साथ में, वो सूरत नाजिल हुई, अल्लाह तबारक व तआला ने सारे सवालों का जवाब दे दिया। फरमाया मेरे नबी ऐलान कर दो, कुल हुवल्लाहु अहद, पूरा मजमा बोले हम सब का अल्लाह, आवाज नहीं आ रही, हम सब का अल्लाह। तो एक तो बहुत होते भाई, एक तो बहुत होती, जैसा हमारा सूरत का ये एक वकील है, हमारा सूरत का ये एक ऐसा डॉक्टर है, लेकिन अल्लाह ने फौरन उसका भी जवाब दिया, तुम एक होंगे मगर किसी के मोहताज होंगे, अल्लाह वो एक है जो किसी का मोहताज नहीं है। क्या फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद, अल्लाह किसी का मोहताज नहीं, अल्लाह को किसी के सहारे की जरूरत नहीं। और ये पूछा था अल्लाह के अब्बा कौन और अल्लाह के बच्चे कौन, फरमाया लम यलिद, बोलो बोलो, लम यलिद व लम यूलद, न जना न जना गया। और ये सवाल था कि अल्लाह किसके बने हुए, व लम यकुल लहू कुफुवन अहद, अल्लाह फरमाते मेरी तरफ कोई नहीं हो सकता जहां सारे इंसानों की आंखें काम बंद कर दे उसके ऊपर अल्लाह, जहां कानों की सुनवाई खत्म हो जाए उसके ऊपर अल्लाह, जहां दिल की सोच खत्म हो जाए उसके ऊपर अल्लाह, जहां हाथ और पांव का काम करना खत्म हो जाए, बोलो उसके ऊपर अल्लाह को कोई सोच भी नहीं सकता। अल्लाह वो है, अल्लाह वो है जिनका कोई मिसल नहीं, खुलम यकुल लहू कुफुवन अहद। फिर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, वो नजरान के लिए जो लोग थे खुश होकर चले गए, बाद रिवायात में ईमान लाए, बाद रिवायात में ईमान नहीं लाए, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने अपना इंट्रोडक्शन बताया। और मेरे प्यारो सही बात है, करने धरने वाला कौन नहीं अल्लाह। और ये कुल वल्लाहु अहद, आज आपको एक छोटा अमल बताता हूँ, मौलाना अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर दे, एक छोटा अमल बताता हूँ। एक मतलब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, सहाबा इकराम का मजमा बैठा था और तकरीबन कुरान करीम अक्सर उतर चुका था, कुछ आयात बाकी थी। उस जमाने की बात है जब जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और सारे सहाबा बैठे थे, हमारे नबी ने फरमाया ये जो कुरान हमारे सामने आ गया है, रोज़ाना कौन ऐसा है जो रात को सोने से पहले एक तिहाई कुरान पढ़ेगा। कितना? बहुत हार्ड है, क्योंकि कुरान में पारे कितने हैं? 30। एक तिहाई का मतलब 10 पारे। यानी कौन ऐसा है जो रात को सोने से पहले कितने पारे? अब हमारे इंडिया में पूछो ना मौलाना अब्दुल गनी, सब हाथ ऊपर करते हैं। वहां सहाबा इकराम ने गर्दन झुका दी, अल्लाह के रसूल ने फरमा क्या हुआ, अल्लाह के रसूल 10 पारे पढ़ना रात को सोने से पहले, और हम तो पढ़ने जावे तो रात आवे ना सुबह हो जावे। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कौन है जो रात को 10 पारे पढ़ेगा, सहाबा इकराम बिल्कुल खामोश बिल्कुल खामोश, हमारे नबी के चेहरे पर मुस्कुराहट आई, फरमाया قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا سورة الإخلاص فإنه تعدل ثلث القرآن। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब रात को अपने बिस्तर पर जाए एक मरतबा कुल वल्लाहु अहद पढ़ लेना, एक तिहाई कुरान हो जाएगा। मैं कहता हूँ दो मरतबा पढ़ लेना, दो तिहाई कुरान हो जाएगा, और रात को बिस्तर पे 3 मरतबा पढ़ ले, ऐसा समझ ले पूरा कुरान मुकम्मल करके सो गया। कितना पढ़ने का? एक मरतबा, दो मरतबा, 3 मरतबा पूरा कुरान हो जाएगा। पढ़ो ना, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो मेरे प्यारो ये एक अमल है जिसका यकीन होना चाहिए। देखो हम जो पढ़ते हैं ना वैसा नहीं पढ़ने का, हमको कोई कहता है ना 100 मरतबा इस्तिगफार, इस्तिगफार के माने क्या, तूने जो गुनाह किया मैंने जो गुनाह किया उसी माफी मांगने का। गुनाह तो बड़े शौक में किया था, दो दो घंटा 3-3 घंटे का एपिसोड देखा था, गुनाह तो बड़े शौक में किया था। और इस्तिगफार 100 मरतबा, मौलाना के पास जाता मौलाना 100 मरतबा इस्तिगफार पर, इतना बड़ा गुनाह किया, वो कैसा पढ़ता मालूम, अस्तगफिरुल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह। इस इस्तिगफार पर कितने इस्तिगफार की जरूरत होगी, क्या तरीका है मेरे प्यारों, इसमें नाम से करने धरने वाला कौन? अल्लाह। इसलिए हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरे घर में नमक खत्म हो जाए
हाँ हमारे नबी फरमाते अल्लाह से मांग। अब हम यहाँ सोचेंगे नमक खत्म हो जाए उसमें अल्लाह से मांगने का, अरे नमक खत्म हो जाएगा 10-15 रुपए का बाहर नमक मिल जाएगा, अरे कोई पड़ोस के घर में जाऊंगा तो नमक मिल जाएगा। अल्लाह को मालूम है कि मेरा बंदा मेरी बंदी तेरे को मिल जाएगा, लेकिन आदत बना दे कि छोटा सा छोटा काम हो तो पहले किसको पुकारना, अल्लाह। हमारे आकाश आसन ने फरमा रास्ते में चलता चप्पल टूट गई, अरे शूज का लेस निकल गया, अरे कोई मोची मिल जाएगा, यहाँ सूरत में हजारों दुकानें मिल जाएगी, अरे मेरे घर पर जाऊंगा तो 2-3 जोड़ चप्पल के ऐसे ही रखे हुए। अल्लाह को सब मालूम है, लेकिन अल्लाह कहते उन सब जगह जाने से पहले मुझे पुकार लेना, जूता तेरे पांव में बाद में आएगा, तेरा कदम उससे पहले जन्नत में चला जाएगा। इसलिए मेरे दोस्तों यकीन के साथ पढ़ने का, करने धरने वाला कौन पढ़ेंगे, बोलो पढ़ेंगे ना, कितनी मतलब है पढ़ने का आपको, बोलना भाई किसका निकाह पढ़ाने का है हाफिज साहब, अभी दूल्हा पहुंचा नहीं है, वो अगर जवाब नहीं देवे तो समझ में आता है आज का दिन वो शर्माता है, ये सबके निकाह थोड़ी पढ़ाने के मेरे को, और जुनैद भाई तेरा निकाह नहीं पढ़ाना, मेरे को जरा जवाब देना फटाफट, कितनी मतलब रात को पढ़ने का, एक कुरान का सवाब मिलेगा, बोलो कितना, बल्कि इससे बढ़कर एक बात बताऊं फिर आप बताना आप कितनी मरतबा पढ़ेंगे। एक मरतबा जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे, सहाबा किराम का मजमा बैठा था, आप सुनते जाना हमारे नबी क्या फरमाते हैं, सुनते जाना हमारे नबी क्या फरमाते हैं। भाई आप अभी पहुंचे, ये अजान देते ना अजान, आप अभी पहुंचे भाई, आप नहीं थे तो मेरे को पास अजान दिए भाई, ऐसा ही होता है एक्सप्रेस गाड़ी नहीं आवे तो लोकल को ठोक देते जहाँ जाते हैं। अल्लाह आपकी उम्र में बरकत अता फरमाए। अब मेरे को बताना आप कितनी मरतबा पढ़ते हैं, बहुत पते की बात है। एक मरतबा सहाबा बैठे, हमारे आपा बोलो ताजेदार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई 10 मरतबा कुल वल्लाहु अहद पढ़ेगा अल्लाह जन्नत में एक महल बना देगा। बोलो सुभान अल्लाह, जन्नत का महल का मतलब है कि 10 दुनिया से ज्यादा, अल्लाह 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ो अल्लाह जन्नत में एक महल बना देगा। थोड़ी देर के बाद फिर हमारे नबी ने फरमाया ओ मेरे सहाबा अगर कोई 20 मरतबा कुल वल्लाहु अहद पढ़ेगा अल्लाह जन्नत में 2 महल बना देगा। फिर हमारे नबी ने फरमाया कोई 30 मरतबा पढ़ेगा अल्लाह ताला जन्नत में 3 महल बना देंगे। अब हमारे नबी ऐसा कैसे जा रहे, हजरत उमर खड़े हो गए, कहा अल्लाह के रसूल ये तो बहुत आसान है, 10 मरतबा कुल वल्लाहु अहद जन्नत का एक महल, 20 मरतबा 2 महल, 30 मरतबा 3 महल। तो कहा अल्लाह के रसूल हम तो कुल वल्लाहु अहद पढ़ते जाएंगे पढ़ते जाएंगे। हमारे नबी ने फरमाया उस जात की कसम जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है तुम पढ़ते पढ़ते थक जाओगे मगर अल्लाह जन्नत देते देते नहीं थकेगा। तो कितनी मरतबा पढ़ेंगे दिन में, ये तो रात का तो हो गया, कितनी मरतबा पढ़ने का, 3 मरतबा एक कुरान के बाद। दिन में कितनी मरतबा पढ़ोगे बोलो ना, 10 मरतबा में एक जन्नत का महल, 20 में 2, 30 में हमारे नबी ने फरमाया तेरी ताकत के ऊपर है, तू तेरी ताकत बताता जा अल्लाह अपनी कुदरत बताता जाएगा। बोलो सुभान अल्लाह। लेकिन मेरे को एक सवाल बड़ा बहुत परेशान करता है कि ये हम वजीफा बताते कि दिन में 10 मरतबा कुल वल्लाहु अहद पढ़े या रात को 3 मरतबा कुल वल्लाहु अहद पढ़े, या एक हदीस पाक में आता है कि अगर कोई रात को अपने बिस्तर पर जाए, बोलो रात को अपने बिस्तर पर जाए और एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़े, अल्लाह फरमाते तूने एक मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ी अब फरिश्ता तेरे से दूर नहीं जाएगा और शैतान तेरे करीब में नहीं आएगा और तेरे जान की तेरे माल की तेरे आबरू की तेरे महल की हिफाजत कौन करेगा। लेकिन ये सब पढ़ेंगे तो बोलो हाँ पढ़ेंगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे, लेकिन मोबाइल कब चलेंगे, नहीं पढ़ेंगे तो मोबाइल से कब चलेंगे, रात को 2-2.5 बजे तो हमारा मोबाइल यू है हाफिज साहब यू अरे थका चार्जर में डालेगा, 2-3 बजे हमारा सूरत का जवान चार्जर में मोबाइल डालेगा, जब लोग तहज्जुद की उठने की तैयारी करते हैं इसका मोबाइल ऑफ होता है तो फजर की नमाज इसका बाप पढ़ेगा, कौन पढ़ेगा फजर की नमाज, कौन पढ़ेगा फजर की नमाज, मोबाइल में क्या गुनाह नहीं करते हम लोग, क्या गुनाह नहीं करते, अल्लाह की कसम नंगी नंगी औरतों को नाचता हुआ हम मोबाइल में देखते, जीना होता है हमारे मोबाइल में, चोरी होती है हमारे मोबाइल में, अरे मेरे प्यारों चुगली होती है हमारे मोबाइल में, ब्लैकमेलिंग होती है हमारे मोबाइल में, तोहमत लगाई जाती है हमारे मोबाइल में, अरे झूठ बोला जाता है हमारे मोबाइल में, फहश काम किए जाते हैं हमारे मोबाइल में, गेम खेली जाती है हमारे मोबाइल में, और लंबे लंबे एपिसोड और फोन करके भाई तेरा कौन से नंबर का, मैं 82 नंबर पे पहुंचा, तू पीछे मेरा 85 हो गया,
85 नंबर का एपिसोड देखता है, कभी अपने आप से पूछा कि मेरे को सूरह फातिहा का तर्जुमा याद है? कभी आपने आपसे पूछा कि गुसल करने का मजनून तरीका मुझे याद है? कभी अपने आप से पूछा कि नमाज में सजदे सहू कब वाजिब होता है? कभी अपने आप से पूछा कि मैं वजू करता हूँ तो मजनून तरीके पर करता या नहीं करता? क्या तरीका मेरे दोस्तों? कसम खाता हूँ, अल्लाह की कसम, हमारे समाज में जो तलाक होती है ना, उसकी वजह भी सबसे बड़ी वजह हमारा मोबाइल है। मोबाइल अच्छी चीज थी, किसी आलिम ने इसको हराम नहीं कहा, किसी आलिम ने इसको मकरूह तहरीम ही नहीं कहा, किसी बड़े से बड़े मुफ्ती ने इसको मकरूह तंजीह नहीं कहा, सारे मुफ्तियों ने कहा हलाल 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 हलाल, मगर हर आदमी मोबाइल रखने वाला सोचे कि 24 घंटे में हलाल काम कितना मोबाइल पर होता है और हराम काम कितना मोबाइल पर होता है। भाई मदीने पाक में शराब हराम हो गई, उन्होंने मदीने पाक में शराब हराम, आपने सुना होगा शराब के मटके के मटके मटके के मटके वो मदीने के गली में बहे जाने लगे, लेकिन 3 सहाबा किराम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा अल्लाह के रसूल क्या सही में शराब हराम हो गई? हमारे नबी ने फरमाया बुखारी की रिवायत अल्लाह इन्नल खमरा कद हुर्रिम, हाँ शराब हराम हराम हराम, खुद अल्लाह ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खमरु वल मैसिर वल والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون। शराब हराम है बिल्कुल बचो। वो 3 सहाबा किराम कहने लगे अल्लाह के रसूल हराम है वो तो हमको यकीन है, आपने कह दिया बात फाइनल हो गई, मगर ये शराब और दारू में फायदे बहुत है। हमारे नबी साहब ने पूछा फायदा क्या है? कहा वो खाना हजम हो जाता है, नंबर 2 नींद बहुत अच्छी आती है, और 3 सुबह में आदमी एकदम फ्रेश फ्रेश होकर उठता है। हमारे नबी ने अल्लाह को पूछा, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि फायदा नहीं है, पर अल्लाह चाहते तो कहते हराम है, नहीं अल्लाह ने ये नहीं कहा कि अल्लाह ने कहा फायदा है ना, अल्लाह ने कहा फायदा, ये जो 3 बता रहे हैं ना मेरे बंदे, फायदा है, फायदा है 10%, नुकसान है 90%, फायदा है बोलो 10%, नुकसान है 90%, और शरीयत का रूल रेगुलेशन है कि ऐसी चीज को हम हराम कर देते हैं। ऐसी चीज को हम कुरान में लिखा, कुरान में यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर व मनाफिउ लिन्नास व इस्मुहुमा अकबर मिन नफ़िहिमा। कुरान करीम में साफ लिखा कि शराब और ये जुआ इसमें फायदा है मगर टके कम है और नुकसान के टके। तो हमारा अपना मोबाइल हर एक सोचे ना कितना काम मोबाइल है और नुकसान कितना मोबाइल है, किस हद तक उसको खुला रखना चाहिए, किस हद तक उस... बल्कि मैं तो कहता हूँ मोबाइल रखना, मोबाइल बहुत अच्छी चीज है, इसमें बहुत सारी काम की चीजें तुझे मिलेगी, उलमा के बयान रख ले, तकरीरें रख ले, किरातें रख ले, नज़म रख ले, अरे आज का जमाने का ज्योग्राफी क्या है, हिस्ट्री क्या है, बायोलॉजी क्या है, दीन दुनिया दोनों एजुकेशन को जमा करके रख ले। वो मोबाइल जो अल्लाह की कसम कल तक हमको जहन्नम में ले जाता, यही मोबाइल हमको जन्नत में ले जाएगा। मेरे प्यारों एक बात आपसे कहूँ, टाइम कम होता जा रहा है, मोबाइल सबके पास है? अभी सबको गलत सवाल पूछा, मैं मांगा आपके पास है या नहीं? आयु महंगे महंगे आए 40,000 तो कुछ भी नहीं, क्या है भाई? है मोबाइल है बोलो, है है है, हाँ या ना? ये मिसवा बेचारे बड़े बूढ़ों की आवाज आई है पीछे वाले मिसवा। अच्छा एक अजीब बात यार, मिसवाक भी इंस्ट्रूमेंट है और मोबाइल भी मोबाइल है, बात होती है लोगों से, बात होती है और बात का अंदाज भी बड़ा अजब होता है। अम्मा का फोन आएगा ना, मम्मी का फोन आएगा, हेलो हेलो, हाँ माँ मैं बहुत काम में हूँ, हाँ हाँ मैं शाम को आ जाऊँगा, बाद में बताऊँगा, अस्सलाम वालेकुम। गर्लफ्रेंड का फोन आएगा, तू खाए खाना खाए, नहीं तेरा बाप खिलाएगा उसको खाना, खाई पानी पी, ठीक है मोबाइल स्नैप चैटिंग, मोबाइल में हजारों से चैटिंग होती है, चलो कारोबार की बात भी होती होगी, दीन की बात भी होती होगी, लेकिन मोबाइल वो इंस्ट्रूमेंट है जिससे लोगों से बात होती है
और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मिसवाक करके अगर कोई मस्जिद में आता है, वजू करता है, इमाम के पीछे खड़े होकर नमाज पढ़ता है, एक बगैर मिसवाक के वजू करके नमाज पढ़ रहा है, एक मिसवाक करके वजू करके नमाज पढ़ रहा, हजरत अली फरमाते दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। जो बगैर मिसवाक के इमाम के पीछे खड़ा है वो इमाम की आवाज सुनता है, और जो मिसवाक करके आया वो डायरेक्ट अल्लाह से बात करता है। तो मिसवाक में किससे बात होती है? और मिसवाक तो इसे भी सस्ता है, होलसेल में जाओ तो 10-15 रुपए में ना, ये उस्मान भाई मेरे को देते देते 10-15 रुपए में मामला हल हो जाता है। और मोबाइल 2,000 से 1,00,000 तक का तो महंगा है वो अपने जेब में, और सस्ता है वो अपने जेब में। क्यों? क्योंकि मोबाइल में दुनिया मिलती है, मिसवाक में मुस्तफा मिलते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? हमारे नबी ने फरमाया मिसवाक इतना जरूरी है, लौला अना शुका अला उम्मती ला अमरतुहुम बिस्सिवाक इंद कुल्ली वुदू इंद कुल्ली सलाह। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे सहाबा, मेरी उम्मत पर भारी ना होता, मैं मिसवाक को हर वजू से पहले फर्ज कर देता, मैं मिसवाक को हर नमाज से पहले फर्ज कर देता, वो तो मेरी उम्मत पर भारी होगा। इसलिए मैंने मिसवाक को सुन्नत के दर्जे में रखा, फर्ज दर्जे में नहीं रखा। मेरे प्यारो, सच बताओ, कोई एक हदीस ऐसी बता दो कि हमारे नबी ने बगैर मिसवाक के वजू किया? घर में आए तो मिसवाक, घर से निकले तो मिसवाक, खाने से पहले तो मिसवाक, खाने के बाद तो मिसवाक, कोई वक्त आ रहा है किसी से बात करना है तो मिसवाक, नमाज में आए तो मिसवाक। मेरे प्यारो, हमारे नबी इतना मिसवाक करे जितना हम मोबाइल का इस्तेमाल करें। फिर क्या कहते मालूम है? बहुत हालात आ गए हमारे ऊपर, बहुत हालात आ गए। फिर मेरे प्यारो, एक मेरे को बात बताओ कि मेरे को बहुत अच्छा लगेगा। ये अभी तो माशाल्लाह आज जुमा का दिन है इमाम साहब, सब कुर्ते पैजामे में, बाकी मैं यहाँ जवानों को देखता हूँ, हाँ हाँ हाफिज अब्दुल गनी, कभी तो इतना टेंशन आता है मेरे को, ये जीन्स पहनते, जीन्स क्या पहने भाई, उसमें क्या आ रही थी, किसी ने मना थोड़ी किया जीन्स पहनने को, पहनो जीन्स पहनो, मगर जीन्स पहनते यहाँ से फटी हुई, घुटना पूरा खुला हुआ, ऐसा लगता किसी ने खींच के यूँ, यानी उतारना चाहता था पूरी जीन्स, लेकिन निकला थोड़ा सा हिस्सा, ये यहाँ से फटी हुई यहाँ। मेरे को एक मिला एक लड़का, और वो बड़े बाप का बेटा, तो मैंने उसको कहा, ए भाई तेरा बाप कब भिखारी बना? इतना गुस्से में कहते मोल साहब, मारा पप्पा माटे कहीं कहवानू नहीं। मैं कहता हूँ भाई तारा पप्पा माटे कहीं नहीं कहते, हाँ शू छे? तो देखता है मेरे को, कहता है तुमने खबर नहीं? मैंने कहा क्या हुआ, क्या ये क्या हुआ, किससे फाड़ा, किसी से झगड़ा हुआ, एक्सीडेंट हुआ, कहीं तेरा पाँव ऐसा फिसल गया? अब क्योंकि रास्ते की मार ऐसी लगती कि कपड़ा ऐसा फट जाता है, मैंने कहा कुछ एक्सीडेंट हुआ क्या हुआ? अरे मौलाना आपको मालूम है? मैंने कहा नहीं मालूम बेटा, इसलिए तो तेरे पूछ ही ले लो छो, क्या हुआ क्या? तो मुझे कहता है कि वो पूछता है, बोलो क्या है? किसकी स्टाइल है? देखा वो पिक्चर कोई नाम बताया उसने, उसमें कोई हीरो जो है वो ऐसी जींस यानी फटी हुई जींस पहन के नाचता है, तो उसको देखकर हमारा ये सूरज जो है ना सूरज, इसे सारे जवानों ने उसकी कॉपी कर डाली, और सब ने इसने ब्रांडेड आती वो भी फटी हुई, और जो नल्ला लेता है वो भी फटी हुई, सब ने ये स्टाइल शुरू कर दी। मैंने सर पे हाथ रखकर कहा अच्छा हुआ वो जो नाचता था ना वो हीरो, उसने पहना था, कम से कम जीन तो पहना था, नहीं पहना होता तो क्या स्टाइल हो जाती। फिर मेरे को एक चीज समझ में नहीं आती है, आईपीएल आया, हाँ आईपीएल आया, तूफान मचा, तूफान मचा भाई, आईपीएल आया ना तूफान मचा। मैं मना नहीं करता भाई, ठीक है वो क्रिकेटर है भाई, कोई कमाल बताता है इसलिए हम उसके फैन हो जाते, फुटबॉल प्लेयर कमाल बताता है, वॉलीबॉल वाला कमाल बताता है, हाँ मेरे प्यारो, हाँ ये पिक्चर के बॉलीवुड हॉलीवुड वाले कमाल बता, भाई जो कमाल बताता है ना हमको वो अच्छा लगता है। लेकिन मेरे को एक सवाल का जवाब दे दो, ये जितने कमाल बताते हैं जमीन पे पैदा होते जमीन पे कमाल बताते हैं, साथ में बोलो कहाँ पैदा होते हैं? जमीन पे पैदा होते, और कमाल कहाँ बताते हैं? जमीन पर। कसम परवरदिगार की, हमारे मुस्तफा वो अकेले हैं जो जमीन पे पैदा होते हैं और आसमान पर कमाल बताते हैं, साथ में बोलो ना सुभान अल्लाह। भाई कमाल कमाल, पूरे सारे नबियों में ये एक हमारे नबी इतना कमाल बताते, पैदा होते के मक्का मुकर्रमा की जमीन पर और कमाल आसमानों पर बताते, और ये कमाल बताते हैं कि अर्श तक जाते हैं और वहां से आवाज आती है उदनो मिन्नी, मेरे नबी और करीब हो जाओ। ये वो जगह है जहां आपसे पहले कोई आया नहीं, आपके बाद कोई आएगा नहीं, तो अब किसका दीवाना होना चाहिए? जो जमीन पर कमाल बचा है या जो आपसे कौन कौन नहीं आ रहे हैं?
और जमीन के कमाल हो अल्लाह की कसम, हमारे नबी ने तो जमीन का कमाल बताया। मालूम है आपको क्या कमाल बताया? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, बोलो जा रहे थे, हाफिज अब्दुल गनी तेरे मेरे लिए बहुत अच्छी बात है। एक मरतबा हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, एक औरत आई और एक छोटे से बच्चे को लेकर, छोटा बच्चा मतलब 5-6 साल का बच्चा को लेकर आई, लेकिन बेचारी वो बच्चा हैवी लेकिन भोज में उठा कर लाई। अल्लाह के रसूल आसन के पास आई, कहा अल्लाह के रसूल ये मेरा बच्चा गूंगा है, बोलता नहीं है और ये बहरा है, ये सुनता भी नहीं है, लेकिन अल्लाह के रसूल चलो बोले नहीं तो कोई बात नहीं, सुने नहीं तो कोई बात नहीं, ये ऐसी ऐसी हरकतें करता है, ऐसा ऐसा चेहरा बनाता है जैसे मालूम है इसको कोई बाहर का असर हो गया हो। क्या हो गया कि अल्लाह के रसूल यानी इस बच्चे से दूसरे बच्चे भी डरते हैं, मैं इसको लेकर बाहर आती हूँ तो कोई मुझे घर में आने भी नहीं देता, ये बच्चा बोल नहीं सकता मगर ऐसा चेहरा बनाता है और सुन भी नहीं सकता। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब गए, मिश्कात शरीफ की रिवायत है, हमारे नबी करीब गए और जाकर उस बच्चे के नाक को दबाया और दबाने के बाद कहा निकल जा, और फिर हमारे नबी वहां से चले गए। जब हमारे नबी वापस आए, उसी जगह पर आए, वो लड़का माँ की उंगली पकड़ कर खड़ा है, हमारे नबी ने पूछा क्या हुआ? आपके मुबारक हाथ की बरकत से बोलता भी हो गया, सुनता भी हो गया, खूबसूरत भी हो गया, और लोग कहते कि इस महल में इससे बड़ा अकल वाला कोई बच्चा ही नहीं। ये कोई क्रिकेटर बता दे कमाल ऐसा, क्यों उनके दीवाने होते हो जो जमीन पे रह के जमीन पे कमाल बताते, वो कमाल हमारे नबी जो आसमानों पर बताते हैं। खैर मेरे प्यारो, देखो जब तक ये दो चीज हमारी जिंदगी में नहीं आएगी, नंबर एक ला इलाहा, नंबर दो मोहम्मद रसूल अल्लाह की कसम, ये आ जा रहे कोई हमारा फाल भी बेकार नहीं कर सकता, और ये नहीं आ रहे तो हालात पे हालात हमारे पास इलाज है मगर इलाज करना किसी को नहीं है। तो भाई मैं अभी साउथ अफ्रीका में एक मतलब गया था, मेरे साथ ये हाजी जुनेद भी थे 2 साल पहले, मौना बहुत पते की बात है, मैं वहाँ साउथ अफ्रीका में पहुँचा तो मुझे एक आदमी ने बहुत बड़े मौलाना, उन्होंने मुझे कहा कि मौना सबसे बड़ा इंडिया में प्रॉब्लम क्या है? मैंने कहा क्या प्रॉब्लम है? हम माशाल्लाह सब बराबर है। कहा नहीं, प्रॉब्लम ये है कि इनकी सुबह होती है दोपहर में 2 बजे। कितने बजे? हमारे नबी ने फरमाया सबसे बरकत वाला कमाने का टाइम वो फजर के बाद, सफर का सबसे बरकत वाला टाइम फजर बाद। हमारे यहाँ सुबह होती है 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे। 2 बजे तो नाश्ता करता है, शाम को 6 बजे टिफिन आता है, और रात को 2-2.5 बजे रात का खाना खाता है। ये तो इंसान नहीं लगता, जानवरों की जिंदगी है मेरे प्यारों, बिल्कुल हमारे नबी के अपोजिट। पर गैरों ने यही तरीका इख्तियार किया, कहाँ से कहाँ पहुँच गए, हमने नबी के तरीके को छोड़ा, कहाँ से कहाँ नीचे आके बैठ गए। अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। खैर मेरे को निकाह पर 5 मिनट बोलूँ, निकाह अब्दुल्ला आया कि नहीं आया? अभी पहुँच गया दूल्हा, पहुँच गया तेरह माशाला बहुत अच्छा। हाँ उसका आज कहाँ है दूल्हा? कहाँ है भाई दूल्हे नहीं आए कहाँ? हाँ वहाँ पीछे बैठे माशाल्लाह, अल्लाह ताला बहुत अच्छा रखे हमारे दूल्हे को। दुआ करो जो भी निकाह होने वाले हैं अल्लाह खूब मोहब्बत पैदा फरमाए। ये दूल्हे को मैं देखता हूँ ना, मेरे को एक तरह खुशी भी होती है आपकी। चलो आज तक हम टेंशन में थे, एक और बढ़ गया, वही मियाँ बीवी में बड़ा झगड़ा हुआ उस्मान भाई, बहुत झगड़ा होता है। अरे तुम्हारे घर में होता है कि नहीं? हाँ बोलो बराबर, हर घर में होता है। हाँ मेरे को एक मिला हाफिज अब्दुल गनी, मेरे हाथ पर बैत हुआ था मौलाना, जो मेरे हाथ को बैत हुआ था, मेरे को कहते हैं मौलाना आपके हाथ पर बैत हुआ, आपने निकाह पढ़ाए, आज 15 साल हो गए, आपको तो याद भी नहीं होगा हमारा मियाँ बीवी का कभी झगड़ा ही नहीं होता। हाफिज अब्दुल गनी वो जब बाहर चले गए ना तो मैंने दूसरों को कहा लगता भाई बहन होंगे, झगड़ा तो हो गई ना। एक मतलब मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ, ऐसा झगड़ा हुआ तो बीवी ने गुस्से में कहा हाँ लड़ते हो तो मेरे को गाली देते हो, वैसे तो मेरे को रानी करके बुलाते हो, बोलता तो नहीं ना रानी, बोलना नहीं उसे राजा बनने कब दिया हमने, जो वो गुस्से में बोलती है कि ऐसा झगड़ा होता है तो तुम इतना गाली देते हो, बाकी तो मेरे को रानी करके बोलते हो। तो शोहर ने क्या कहा, वो तो मैं तेरे को नौकरानी बोलना चाहता हूँ, नौकरानी में लंबा पड़ता तो रानी से काम चला लेता, वो भी सूरत की थी मेमन जी। अच्छा नौकरानी बोलना चाहते हो लेकिन लंबा पड़ता तो रानी बोल देते हो, तो याद है मैं भी तुमको कभी कभी झानू बोलती हूँ। हाँ मेरे को मालूम है, वो जानवर बोलना चाहती हो, लंबा पड़ता तो झानू से काम चला देती हो। निका का मामला बहुत गहरा है मौलाना, फिर भी चलो कोई बात नहीं, अभी हमारे बच्चे का निकाह होगा। बोलो आमीन, बोलो आमीन। आपको मालूम है निका को हमने बहुत मामूली से लाए, यहाँ हुआ
हाँ किसी जगह मंडप लग गया, बहन बाजी आ गए, सब हराम काम हो गए, खत्म हो गया, और कॉम्पिटिशन होगा, कॉम्पिटिशन दे रहा, तेरा मंडप कितने का कहा, वो 5 लाख का, मेरा देख 10 लाख का लगेगा। खैर जो भी मामला होता है सब हराम है, लेकिन निकाह हलाल है। बोलो निकाह हलाल नहीं है। आपको ताज्जुबों का दुनिया में सबसे पहली इबादत कौन सी, सबसे पहली इबादत कौन सी, निकाह। सबसे आखिरी इबादत कौन सी, निकाह। कैसे, कुरान में निकाह सबसे पहली इबादत। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में हजरत हव्वा को पैदा किया गया, अल्लाह ने फरमाया दोनों का निकाह होगा। सच बताओ हजरत आदम ने नमाज पढ़ी जन्नत में, रोजा रखा, ज़कात दी, सबसे पहली इबादत हजरत आदम और हजरत हव्वा का निकाह हो गया। निकाह पढ़ाने वाला, अच्छा जब निकाह हो गया तो हजरत आदम ने सोचे निकाह हो गया तो बीवी के करीब जाने का, बीवी के करीब जाने लगे, अल्लाह ने कहा ना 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 मेहर मेहर मेहर, तो हजरत आदम ने कहा यहाँ क्या मेहर देने का, ये भी जन्नत में, मैं भी जन्नत में, एक एप्पल निकालूंगा तो ये 2 एप्पल मेरे को देगी। हाँ ये क्या क्या यहाँ पर क्या, अल्लाह ने फरमाया मेरे आखिरी नबी आने वाले हैं, 20 मरतबा दरूद पढ़ने तुम्हारा मेहर अदा हो जाएगा। और अल्लाह ने इसको निकाह कहा, वकुल्ला या आदम उस्कुन अंता वज़ौजुकल जन्ना। अल्लाह ने ज़ौज का लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि आदम तुम जन्नत में हस्बैंड बन गए और हव्वा तुम्हारी बीवी। मालूम है दुनिया की शुरुआत किससे हुई है, पहली इबादत। बोलो क्या है निकाह। और आखिरी इबादत, भाई मरेंगे हम लोग, हाँ या नहीं, हाँ बोलना भाई, मरेंगे मरेंगे, जन्नत में जाएंगे इंशाल्लाह, अरे जन्नत में जाएंगे, निकाह होंगे कि नहीं होंगे हमारे, अरे जबरदस्त निकाह होंगे इमाम साहब हमारे, निकाह होंगे, अल्लाह ने फरमा दिया निकाह होंगे। और निकाह भी कैसे, यहाँ पे देखो अभी वो दूल्हा आया, आया भाई वक्त पे आया कि नहीं आया, वरना कितने निकाह पढ़ाने वाले निकल जाते, वक्त पे आया कि नहीं आया, और चलो फटाफट फटाफट लाओ रजिस्टर, लाओ रजिस्टर, लाओ उसमें साइन करो। जन्नत में निकाह कैसा होगा मालूम, हमारे पर हम आराम से बिस्तर पर लेटे होंगे, जुनेद का कितना हंसता है, हम आराम से ऐसे बिस्तर पर लेटे होंगे, मालूम नहीं कितनी हूरें सामने होंगी, और अल्लाह कहते जाएंगे हूरों को आगे बढ़ाते जाओ, निकाह को आगे बढ़ाते जाओ। कुरान में फरमाया 27वें पारे में, मुत्तकीन अला सुरुरिन मक्फूफा वज़व्वजनाहुम बिहूरिन ईन। अल्लाह फरमाते लेटे होंगे मसेरियों पर, साईं माईं की जरूरत नहीं, ये लेटा होगा फिर यूं करेगा, बताओ कितने हुए, 70 हो गए, खैर मुझे तो यह अभी इतना खुशमत हो जाए तो बूढ़े बूढ़े भी हंसने लगे, भाई इतने खुशमत हो जाओ। अभी तो ये है कि निकाह पहली इबादत है और आखिरी इबादत भी कौन सी है, और आपको मालूम है आखिरी बात सुन लो, निकाह में जितना सवाब है ना आपको वो सवाब, भाई अभी हम जुमा पढ़ेंगे, बोलो इंशाल्लाह, यहाँ मस्जिद में आ गए, बोलो अल्हम्दुलिल्लाह, जब तक हम मस्जिद में रहेंगे फरिश्ते लिखेंगे जुमा में सवाब, जुमा में सवाब, जुमा में सवाब, हाँ फिर हम निकल गए बाहर सवाब का चोपड़ी बंद, हम हज में जा रहे 40 दिन तक सवाब सवाब सवाब, इबादत इबादत, हज इबादत है, सवाब सवाब, 40 दिन के बाद चौपड़ी, अरे बोलो ना वो रजिस्टर बंद, हम ज़कात निकाले और देवे वहां तक इबादत इबादत, दे दिया रजिस्टर, निकाह वो इबादत है अभी जो कभी तुहा जो नकाह तुहा कहेगा, तो मियां बीवी को अल्लाह लंबी उम्र देवे, 40 साल 50 साल 60 साल, फिर एक आध किसी का इंतकाल होवे वहां तक फरिश्ते लिखते रहते हैं, अल्लाह नमाज की इबादत मुख्तसर थी इसने मुख्तसर लिखा, निकाह की इबादत मुतव्वल थी तो हम लिखते ही लिखते चले गए। इस वक्त जितने निकाह वाले हैं आपको नहीं मालूम होगा, लेकिन हम सब इबादत में है और फरिश्ते हमारा लिखते जाते इबादत इबादत इबादत, और मालूम नहीं कब तक ये इबादत लिखी जाएगी। बस इतना है, इतनी बड़ी इबादत जो शुरू भी नंबर 1 निकाह, नंबर आखिर अल्लाह के वास्ते, इसको बिगाड़ मत दो, इसको खराब मत कर दो, ये मंडप लगा के, ये बैंड बाजे बुला के, ये शोर मचा के, और तो मर्दों को जमा करके, इसको बर्बाद मत करो, क्योंकि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो निकाह बरकत वाली है जहाँ रुपया पैसा कम खर्च किया गया होगा, और वो निकाह बर्बादी और तबाही और पताही के चढ़ के आके खड़ी है जहाँ रुपया पैसा ज़्यादा खर्च किया गया होगा। खैर सब लोग इरादा करते हो, भाई मैंने बहुत सारी बातें कर दी इस दरमियान में, एक बात करो सब पर हमारा इंशाल्लाह कंट्रोल हो जाएगा, क्योंकि आज बहुत सारों को कहो ना दाढ़ी रख,
वो सोचता है मौला बोल के गए, अभी क्या कैसे रखो, बीवी है बच्चे का मामला, किसी को बोलो भाई मोबाइल में एकदम सही आ जा गलत छोड़ दे, लेकिन अचानक नहीं होता है भाई, बीड़ी सिगरेट तंबाकू गुटखा अचानक, एक काम करो सब छूटेगा और शरीयत हमारे अंदर आएगी। बोलो कौन कौन करने को तैयार है, जरा हाथ ऊपर करे। एक काम का, वो क्या काम करना, पांच वक्त की नमाज पढ़ना। बोलो पढ़ेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह फरमाता तेरा काम है नमाज पढ़ना, बाकी गुनाह छुड़ाना और तुझे अपना बनाना मेरा काम होगा। अल्लाह ने फरमाया वअक़िमिस सलाता इन्नस सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर वलज़िक्रुल्लाहि अकबर वल्लाहु يعلم ما تصنعون। तो पूरा मजमा इरादा करें, पढ़ेंगे नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और आज कौन सा दिन है, असर के बाद दरूद पढ़ेंगे इंशाल्लाह। कौन सा, اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما। 80 مرتبہ 80 سال کے گناہ معاف ہوں گے, 80 سال کی عبادت نامہ اعمال ہوگی, درود یاد ہے الحمدللہ, نہیں یاد ہے باہر تقسیم ہوگا, ضرور لے کر جانا۔ اللہ ہمارے ایمان کا اور جتنے یہاں ہیں اللہ سب کے آنے کو قبول فرمائے, آمین یا رب العالمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔